द्विघात समीकरण के ऐसे सवालों में क्या आप इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना चाहते हैं कि आखिर अल्फा और बीटा का मान दिया है, समीकरण का जो फॉर्मूला होता है हम उस फॉर्मूले से अप्लाई करके इस क्वेश्चन को बनाएंगे? जी नहीं, हम इसमें ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे और ऑप्शन के इस्तेमाल से इस सवाल में हम बिना पेन चलाए बना सकते हैं, क्योंकि अगर आप ध्यान दें तो यहाँ x का मान 1/11 आ रहा है। अगर आप ध्यान दें तो 1/11 का इसमें आएगा क्या? हम इसको 0 से इक्वेट करेंगे तो x का मान क्या आएगा? -1/11। तो ये ऑप्शन हमारा नहीं हो सकता है, ये ऑप्शन हमारा नहीं हो सकता। इन दोनों में से एक सही है। इसके अलावा x का मान -1/9 आ रहा है, इसमें तो 1/9 आएगा अगर आप इसे इक्वेट करेंगे, तो ये ऑप्शन भी गलत है। यानी केवल और केवल